HF डिलक्स गाड़ी है। फ़ोन की गोलियां कट हुई थी, जैसे कि वो पड़ी हैं गोलियां, मैं अभी दिखाऊंगा बाद में। यहाँ भी कोई जंप आ रहा था तो वहाँ पर ऐसे ही हो रहा था कि साउंड कर रहा था, कड़क कड़क बहुत आवाज़ आ रही थी। अगर हैंडल टाइट कर रहे थे तो हैंडल जाम हो रहा था, और जाम होने की जो दिक्कत आ रही थी वो दिक्कत आ रही थी कि इसका जो ये कौन सेट है फ्रेंड, कौन सेट, बालेसर सेट भी कहते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से कट चुका है। देख रहे हो इसमें कितनी बुरी तरीके से जंक लगा है। हैंडल में जो फिट होता है वो ख़राब हो गया था। साइड इफेक्ट ये होता है कि गाड़ी में वो खटखट खटखट साउंड की दिक्कत है। अब इस गाड़ी का जो सोकर है, सोकर भी लीक हो चुका है। तो फ्रेंड ये सारे कौन जितने हैं बहुत ही बुरी तरीके से, यानी कि जंक लगे हैं बहुत ही ज़्यादा। मैं डालूंगा इसमें नया कौन। जो हैंडल की समस्या है, इसके हैंडल की साउंड की जो दिक्कत है, समस्या जो है उसको ख़त्म करूँगा, यानी कि ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना। और हैंडल टाइटिंग की प्रॉब्लम भी कौन सेट से ही होती है।